बॉलीवुड लव बर्ड्स करण सिंह ग्रोवर बिपाशा बसु को मुंबई के एक रेस्टोरेंट में डिनर करके बाहर आते हुए देखा गया। बिपाशा ने इस साल 30 अप्रैल को अपनी फिल्म अलोन के को-स्टार करण सिंह ग्रोवर के साथ शादी की थी। इन दिनों दोनों अपनी शादीशुदा लाइफ एंजॉय कर रहे हैं। हाल ही में जब दोनों को एक साथ देखा गया तो बिपाशा फ्लोरल वन पीस में नजर आई। दोनों को देखकर लग रहा था कि दोनों साथ में बहुत खुश हैं। आइए देखें। हाल ही में बंगाली ब्यूटी बिपाशा ने अपना नाम बिपाशा बसु से बदलकर बिपाशा बसु सिंह ग्रोवर रख लिया है।